نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فانطلق حتى اذا ركب في السفينه خرقها قال اخرقتها لتغرق اهلها لقد جئت شيئا امرا صدق الله العظيم معزز سامعين ہم ذکر کر رہے تھے حضرت موسیٰ اور حضرت خضر علیہ السلام کے درمیان ہونے والے واقعے کا جس کا ذکر اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ الکہف کے دو رکوع میں بیان فرمایا ہے۔ ایک رکوع کا ذکر ہم گزشتہ نشست میں کر چکے، واقعے کو آگے لے کے چلتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام بہرحال سفر کے اوپر چلتے ہیں تو قرآن کہتا ہے فن طلاقا، وہ دونوں سفر پہ جاری ہوتے ہیں۔ اب یہاں پر کیا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خادم یوشع بن نون ان کے ساتھ تھے یا نہیں، تو اس میں روایات مختلف ہیں۔ بعض حضرات یہ فرماتے ہیں کہ ان کو واپس انہوں نے بنی اسرائیل کی طرف روانہ کر دیا تھا، اور بعض حضرات کہتے ہیں کہ وہ تبعاً اس کے اندر داخل ہیں، لیکن چونکہ اس میں اہتمام حضرت خضر اور حضرت موسیٰ کا ہے تو اس لیے تثنیہ کا صیغہ استعمال کیا کہ وہ دونوں چلے۔ حتی اذا رکیبہ فی السفینتی خرقہا، یہاں تک کہ جب وہ سوار ہوئے ایک کشتی میں، خرقہا تو حضرت خضر علیہ السلام نے اس کے اندر سوراخ کر دیا، اس کا ایک تختہ جو ہے وہ نکال دیا۔ حضرت موسیٰ اور حضرت خضر علیہ السلام ساحل پہ تھے کہ انہوں نے ایک کشتی دیکھی اور اس سمندر کو کراس کرنے کے لیے ان سے سواری کا سوال کیا، اور کہا یہ جاتا ہے کہ ان کے پاس ان حضرات کو دینے کے لیے کچھ رقم نہیں تھی تو انہوں نے ان کو ایسے ہی سوار کر لیا، یا تو یہ کہ وہ حضرت خضر علیہ السلام کو وہاں دیکھتے ہوں گے، ان کو پہچانتے ہوں گے، یا پھر یہ کہ ان کے اندر یہ سخاوت تھی کہ انہوں نے جب دیکھا کہ لوگ بھلے مانس ہیں اور کسی مجبوری کی وجہ سے وہ رقم نہیں دے سکتے تو انہوں نے یوں ہی ان کو اپنی کشتی میں سوار کر لیا۔ اور یہ ایک چھوٹی سی کشتی تھی، لیکن اس وقت وہاں موجود کشتیوں میں کہا جاتا ہے کہ سب سے نئی اور سب سے بہترین بنی ہوئی کشتی تھی جس میں یہ سوار ہوئے، اور ان لوگوں کا یہ کام تھا کہ وہ ایک کنارے سے دوسرے کنارے لوگوں کو لے جاتے اور اپنی مزدوری اس طریقے سے کمایا کرتے تھے۔ تو حضرت خضر علیہ السلام اس کشتی میں سوار ہونے کے بعد اس کے اندر ایک نقص پیدا کر دیتے ہیں اور اس کا ایک تختہ کہتے ہیں کہ وہ نکال لیتے ہیں۔ اب یہاں پر یقیناً بڑا اعتراض بنتا ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ذہن میں یہ بات آتی ہے اور وہ یہ کہتے ہیں کہ قال اخرقتها لتغرق اهلها، کہ آپ اس کے اندر اس لیے یہ سوراخ کر رہے ہیں کہ اس کے اندر جو لوگ سوار ہیں انہیں غرق کر دیں۔ مطلب یہ کہ ایک تو یہ کہ کسی دوسرے کی پراپرٹی کو نقصان پہنچانا، یہ سرے سے حرام ہوتا ہے، اس کے اوپر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اعتراض ہوا۔ دوسری بات یہ کہ وہ اتنے اچھے لوگ تھے کہ انہوں نے آپ کے اوپر احسان کیا کہ آپ کو بلا معاوضہ ہی اپنی کشتی میں سوار کر لیا، اور آپ یہ صلہ ان کو دے رہے ہیں کہ آپ ان کی کشتی کے اندر سوراخ کر رہے ہیں اور اس کے اندر نقص پیدا کر رہے ہیں، اور پھر یہ کہ یہ نقص اتنا خطرناک ہے کہ اس کے اندر جو سوار ہیں وہ ان کے قتل کا کوشش ہے یہ تو ایک طریقے سے۔ تو یہ سب باتیں جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دیکھیں تو وہ فوراً اس کے اوپر اعتراض کر بیٹھے اور انہوں نے کہا کہ یہ آپ نے کیا کیا۔ تو لقد جئت شیئاً امراً، امراً کہا جاتا ہے ایسی شے کو کچھ جس کو برا سمجھا جائے اور جو بالکل قابل مطلب ایکسیپٹیبل نہ ہو اور اس کو کسی قسم سے بھی اس قابل نہ سمجھا جائے کہ اسے قبول کر لیا جائے۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ تو آپ نے بڑا برا معاملہ کیا۔ تو اسی کے اوپر حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا قال الم اقل انک لن تستطیع معی صبرا، موسیٰ میں نے آپ سے کہا نہیں تھا کہ آپ صبر نہیں کریں گے میرے ساتھ؟ تو وہی ہوا جو حضرت خضر علیہ السلام نے کہا تھا کہ میرے جو معاملات ہیں وہ آپ سے برداشت نہیں ہوں گے اور آپ اس پہ صبر نہیں کر سکیں گے۔ تو قال لا تؤاخذنی، جب غلطی ہو جائے تو پھر اس کے اوپر فوراً عذر پیش کرنا چاہیے، اپنی غلطی کو ایکسیپٹ کر لینا چاہیے اور اپنی غلطی کے اوپر معافی مانگ لینی چاہیے۔ یہ بھی سکھایا جا رہا ہے کہ اگر کسی شاگرد سے اپنے استاد کے سامنے اس کی دی ہوئی انسٹرکشنز کو اس نے اگر وائلیٹ کیا ہے، ان اصولوں کو اگر اس نے پامال کیا ہے کہ جو اس کو بتائے گئے تھے، تو اپنی غلطی کو فوراً ایکسیپٹ کر لیں اور اس کے اوپر سوری کر لیں، اور استاد کو بھی چاہیے کہ اس عذر کو اگر وہ دیکھتا ہے کہ یقیناً ایک ہیومنلی ویکنس کی وجہ سے ہوا، جیسے کہ یہاں پہ بھول گئے تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام، تو دوسرے کے عذر کو ایکسیپٹ کر کے اسے معاف کر دینا چاہیے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فوراً معذرت پیش کی، قال لا تؤاخذنی بما نسیت، کہ آپ میرا اس بات کے اوپر مواخذہ نہ کریں، بما نسیت جس کو میں بھول گیا تھا،
निस्यान माफ़ है, भूल चूक माफ़ है, तो यही बात उन्होंने की। वला तुरहिकनी मिन अम्र उसरा, और आप मेरे ऊपर तंगी ना करें, इस बात को मेरे लिए मुश्किल ना बनाएं कि मैं आपके साथ रहूं, यानी मेरे मामले में आप मुझ पर सख्ती ना फरमाएं। तो बहरहाल हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के साथ एक बात तो ये हुई। उसके बाद फ़नतलक़ा, आगे बढ़ते हैं दोनों हज़रात, हत्ता इज़ा लक़िया ग़ुलामन फ़क़तला, तो आगे जाते हैं तो चंद बच्चे खेल खेल रहे थे, उनमें जो सबसे हसीन व जमील बच्चा था, सबसे ज़्यादा बेहतर बच्चा था, उसको हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम फ़क़तला कत्ल कर देते हैं। बाद रिवायात में कि गला घोट देते हैं या उसको उठा के दीवार पर मारते हैं जिससे वो बच्चा मर जाता है, या जो भी तरीक़ा था, बहरहाल हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम कत्ल कर देते हैं उस मासूम बच्चे को। तो قال اقتلت نفسا زكية بغير نفس, तो ये बात तो और ज़्यादा ख़तरनाक कर दी हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने, कि वहाँ तो सिर्फ लोगों के गर्क हो जाने का ख़तरा था लेकिन कोई कत्ल हुआ नहीं था, और वहाँ तो सिर्फ एक मामूली सा नुक्स पैदा किया गया था कश्ती के अंदर, उस पर हज़रत मूसा सब्र ना कर सके, तो इस पर कहाँ से सब्र करते कि एक बच्चे को, मासूम जान को हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम कत्ल कर देते हैं। तो फौरन उन्होंने इसके ऊपर एतराज़ कर दिया, भूले नहीं होंगे लेकिन बात इतनी संगीन है कि सब्र ना कर सके, और फरमा रहे हैं قال اقتلت نفسا زكية بغير نفس, कि आप एक ऐसी जान को कत्ल कर रहे हैं, ज़कीयतन, जो कि पाक है यानी गुनाहों से पाक है, एक मासूम बच्चा के जो भी बालिग भी नहीं हुआ, तो ज़ाहिर है कि वो गुनाहों से और उस बुराई से वो पाक था, और बग़ैर नफ्स, और आपने उसे कत्ल कर दिया बग़ैर किसी जान के बदले में। अक्सर रिवायात के मुताबिक ये है कि ये बच्चा जो है वो नाबालिग था, और हज़रत इमाम बुखारी ने इसका नाम जैसूर नकल किया है, तो अक्सर तो ये कहते हैं कि ये नाबालिग था, लेकिन बाज़ रिवायात के मुताबिक इसकी उम्र 20 साल बताई जाती है और ये बालिग था। और उन हज़रात का जो ज़्यादा जो दलील पकड़ते हैं वो इस बात से लेते हैं कि बग़ैर नफ्स कहा गया है यहाँ पे, कि आपने इसको बग़ैर किसी जान के बदले में कत्ल किया, क्योंकि कत्ल की सज़ा नाबालिग बच्चे को नहीं दी जाती, जान के बदले में जान बालिग ही के लिए जाती है, तो इस अल्फाज से, बग़ैर नफ्स से, जान के बदले के अल्फाज से ही लगता है कि वो शख्स बालिग था, लेकिन अक्सर मुफस्सिरीन की राय ये है कि वो बालिग नहीं था बल्कि वो बच्चा जो है वो नाबालिग ही था। और यहाँ पे बग़ैर नफ्स जो कहा गया वो मकाम की मुनासिबत की वजह से कहा गया है। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब ये एतराज़ किया तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने फिर कहा قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا, आप देखें गुज़िश्ता आयत में और इस आयत में एक लफ्ज़ लका बढ़ा दिया गया, अला अलम अकुल लका, तो यहाँ पे जो लका का लफ्ज़ उन्होंने बढ़ा दिया ये तौबीख के लिए है, जब ज़्यादा सख्ती की जाती है और जब बात ज़्यादा संगीन हो जाती है तो अल्फाज के अंदर इजाफा कर दिया जाता है उसको समझाने के लिए और उसकी सख्ती को बताने के लिए और उसको स्ट्रेस और उस पर जोर देने के लिए। तो फरमाया कि अलम अकुल लका, मैंने आपसे कहा नहीं था पहले भी कि इन्नका लन तस्तती मा सब्रा, कि आप मेरे साथ सब्र नहीं करेंगे मेरे मामलात पे। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने यहाँ पे उनसे एक रिक्वेस्ट की, और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक चांस उनसे और मांगा है और फरमाया कि क़ाला इन सअल्तुका अन शैइन बादहा फला तुसाहिबनी, कि अगर इसके बाद मैंने आपसे कोई सवाल किया और आपकी किसी काम पे कोई एतराज़ किया कि फ़ला तुसाहिबनी, तो फिर आप मुझे अपनी मुसाहबत का शर्फ नहीं दीजिएगा, अपने साथ नहीं रखिएगा। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने ख़ुद ही ये फरमा दिया कि ये आखिरी चांस होगा, और इसके बाद अगर मैं इतराज़ करूँ तो आप मुझे हटा दें। इसके ऊपर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रहमतुल्लाहि अलैना व अला मूसा, अल्लाह रहम फरमाए हम पर भी और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर भी, कि लौ सबर अला साहिबिही, अगर वो सबर कर लेते हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के साथ कुछ देर और, लरा अजबा, तो बड़ी अजीब गरीब बातें और देखने को मिलती, लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इन बातों के ऊपर सबर नहीं कर पा रहे थे। क़द बलग़्त मिन लदुन्नी उज़्रा, हज़रत मूसा कहते हैं कि मैंने उज़्र पेश कर दिया है, अब एक मौका मुझे और दीजिए, वो कबूल करते हैं, आगे बढ़ते हैं। फ़नतलक़ा, और उसके बाद फिर वो हज़रत चले, हत्ता इज़ा अताया अहल क़रिया,
यहाँ तक कि वो एक बस्ती में और एक करिया में दाखिल होते हैं। अब यह करिया कौन सा है, बास ने कहा अंताकिया है, बास ने कहा उबुल्ला है, मुख्तलिफ नाम इसके जो हैं वो दिए गए हैं, लेकिन बात वही है जो हमने मजमा अल बहरैन में कही कि इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि यह बस्ती और यह करिया कौन सा है। इसका हमारे सबक से, हमारे जो विजडम जो हम इन वाक़ियात में सीखने जा रहे हैं उससे इसका कोई ताल्लुक़ नहीं है कि इस शहर का नाम क्या था। अल्लाह तबारक व तआला ने भी इसको मुबहम रखा है, बहुत से अक़वाल मुफस्सिरीन ने इसमें नकल किए हैं। तो बहरहाल जब वो उस बस्ती में दाखिल होते हैं, इस्तत'अमा अहलहा, तो वो खाना तलब करते हैं वहाँ के रहने वालों से, चूँकि सबर तवील हो गया, थकान हो गई और भूख लगी, तो उन्होंने जब उनसे खाना का सवाल किया, फ़अबौ अन युज़य्यिफ़ुहुमा, तो उन्होंने साफ इनकार कर दिया उनकी ज़ियाफ़त से और उनको खाना खिलाने से। पहले इस्तत'अमा का लफ्ज़ है कि उन्होंने खाने का सवाल किया, और आगे अल्लाह तबारक व तआला ने फ़रमाया फ़अबौ अन युज़य्यिफ़ुहुमा, उन्होंने ज़ियाफ़त से इनकार कर दिया। मतलब ये अल्फाज नहीं कहे कि उन्होंने खाना देने से इनकार किया, बल्कि ज़ियाफ़त का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। तो इसके अंदर ये हिकमत बताई जाती है कि अगर कोई शख्स खाने का सवाल करे और उसे मना कर दिया जाए तो वो इतना कभी नहीं समझा जाता, इतना बुरा नहीं समझा जाता कि एक मेहमान की ज़ियाफ़त का इनकार कर दिया जाए और वो ऑफ़र ना किया जाए। तो इसको अरब के यहाँ बहुत ज़्यादा बुरा समझा जाता था, इसलिए युज़य्यिफ़ू का लफ्ज़ जो है वहाँ पर इस्तेमाल किया। और ये भी मुमकिन है कि हज़रत मूसा और हज़रत खिज़र ने उनसे ज़ियाफ़त ही का सवाल किया हो। तो बहरहाल उन्होंने इनको इनकार कर दिया और उनको खाना पेश नहीं किया। और उनके इस रवैये के बाद हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम क्या करते हैं कि फ़वजदा फ़ीहा जिदारा, ये दोनों हज़रात रात गुजारते हैं एक दीवार के नीचे, कहते हैं कि उनको जगह नहीं थी, सख्त रात थी और एक दीवार के करीब इन्होंने वो रात गुजारी, लेकिन वो दीवार गिरने वाली थी, युरीदा अय्यन क़ज़ा, करीब थी वो दीवार कि वो गिर जाए। इनक़ज़ा इनक़ज़ास से है, और इस फ़ौरन से कोई चीज़ जब एकदम से गिरती है तो उसके लिए इनक़ज़ास का लफ्ज़ अरबी में इस्तेमाल किया जाता है। इनक़ज़ाज़ुल कौकब से है, जैसे सितारों का गिरना होता है। तो दीवार चूँकि गिरने के करीब थी, फ़अक़ामा, तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने उसको सीधा कर दिया। कहते हैं हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने सिर्फ उसके ऊपर हाथ फेरा है और वो दीवार जो है वो बिल्कुल सीधी खड़ी हो गई थी। इसके ऊपर ये सवाल किया जाता है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो ये कह रहे हैं कि आप इसके ऊपर उजरत लेते, तो ये इसमें उजरत लेने की बात तो नहीं थी, सिर्फ हाथ फेर देना, तो उसके ऊपर किस बात की उजरत। लेकिन इससे ये मसला बयान किया जाता है कि असल उजरत जो होती है वो किसी काम के करने की होती है, वो काम करने में करने वाले को कितनी सहूलत थी, वो उसमें कितना माहिर था, ये एक अलग बात है। तो इसलिए उन्होंने जिस तरह भी उस दीवार को सीधा किया और तो उसके ऊपर वो उजरत लेना उनका हक बनता था। और यही एतराज़ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे किया कि एक तरफ तो वो लोग ऐसे हैं कि आपको खाना और पीना भी नहीं करा सकते और आपकी ज़ियाफ़त नहीं कर सकते, और दूसरी तरफ आप ये कर रहे हैं कि उनकी दीवारें सही कर रहे हैं और वो भी बिला मुआवजा, तो इसमें क्या हिकमत है और इसमें क्या बात है। ये बात हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कर दी, और इस तरीके से वो जो आखिरी चांस था वो भी ख़त्म हुआ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के इस आखिरी अमल के ऊपर भी एतराज़ कर दिया था, तो उसके ऊपर हज़रत खिज़र फरमाते हैं हाज़ा फ़िराक़ु बैनी व बैनिक, तो ये है अब मेरे और आपके दरमियान जुदाई का वक्त कि आपने इसके ऊपर एतराज़ कर दिया। सऊनब्बिउका बितअवील मा लम तस्तति' अलैहि सब्रा, और अब मैं आपको इन तीनों बातों की जो हिकमतें हैं वो समझा देता हूँ। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने उसके बाद अब इन सब की हिकमतों को बयान कर दिया। पहले में बयान फरमाते हैं कि अम्मा सफ़ीनु तो फ़कानत लिमसाकीन यअमलून फ़िल बहर, कि पहले जो वाक़या हुआ कि जिस कश्ती में हम सवार हुए वो उन मसाकीन की थी जो कि काम किया करते थे समंदर में, यानी मुसाफिरों को लाने ले जाने का काम किया करते थे। अब ये मिस्कीन का लफ्ज़ जो है इसके अंदर भी फुकहा की बहस है कि मिस्कीन से मुराद किया है। यहाँ पर तो खैर तफसीरी माना तो इसका यह है कि मिस्कीन ये मसाकीन वो हैं कि जो किसी जालिम और जाबिर का मुकाबला नहीं कर सकते, अपने हक के लिए नहीं लड़ सकते, यहाँ तो ये मुराद है। लेकिन फ़िक़ी तौर पे हज़रत इमाम अबू हनीफ़ा का मज़हब और मसलक ये कहता है कि मिस्कीन वो शख्स होता है कि जिसके पास कुछ भी ना हो, जैसे कि सूरह बलद में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया ओ मिस्कीनन ज़ा मतरबा, कि मिस्कीन वो जो कि बिल्कुल ही ज़मीन से लग गया हो और बिल्कुल खाली हाथ हो और एक दिन के गुजारे के पैसे भी उसके पास ना हो, तो वो मिस्कीन होता है। उनके ऊपर ये इतराज़ किया जाता है कि यहाँ पर तो मिस्कीन के पास जो है वो उनकी कश्ती है, तो वो ये ऐसे गरीब तो ना हुए। तो फिर उसका जवाब ये दिया गया है कि बाज़ रिवायात के मुताबिक ये मसाकीन इस कश्ती के मालिक नहीं थे, बल्कि ये
उजरत पे काम कर रहे थे, कश्ती का मालिक कोई और था और ये सिर्फ मजदूरी किया करते थे। और दूसरी बात ये भी है इससे हमें समझने की कि अगर किसी शख्स के पास कोई चीज़ है कि जिससे वो अपनी रोज़ी कमाता है, कोई आला है, कोई गाड़ी है, कोई मशीनरी है कि जो उसकी रोज़ी के कमाने का ज़रिया है, तो वो उसे उसकी मस्किनत से नहीं निकालता। आप ये नहीं कह सकते कि इसके पास ये गाड़ी है, ये मोटरसाइकिल है, ये मशीन है, तो इसके पास से इतनी मालियत की चीज़ मौजूद है। भाई वो उसका क्या कर सकता है, वो तो उसकी थोड़ी बहुत रोज़ी कमाने का ज़रिया है। तो इसलिए ये मसाकीन उस कश्ती के मालिक होने की वजह से मस्किनत से और मस्किन होने से बाहर नहीं निकलते। तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, फ़अरदतु अन अईबहा, तो अब मैंने इरादा किया कि उसके अंदर ऐब पैदा कर दूँ। वजह क्या थी, वो सुने, वकाना वराअहुम मलिकुन याखुज़ु कुल्ल सफ़ीनतिन ग़स्बा, के उस पार दरिया के उस पार एक शख्स, एक बादशाह जो है वो मौजूद था, जो हर उस कश्ती को, उसकी कोई जंग होगी जिसके अंदर वो कश्तियों को जमा कर रहा था, और हर उस कश्ती को वो अपने कब्ज़े में कर लेता था कि जो उसे सवारी के काबिल नज़र आती थी और बिला ऐब नज़र आती थी। तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हिकमत ये थी इस कश्ती के अंदर ये नुक्स पैदा करने की कि अगर ये नुक्स पैदा ना होता तो ये कश्ती गस्प कर ली जाती और ये बेचारे अपनी रोज़ाना की जो इनकी आमदनी का ज़रिया था उसे भी खो बैठते। अब ये मामूली सा नुक्स है, इसकी तो ये इस्लाह कर लेंगे, लेकिन अगर पूरी कश्ती चली जाती तो यकीनन इनका ज़्यादा नुकसान होता। और ये बहुत अहम बात है जो हमें भी समझना चाहिए कि बसा औकात हमारी ज़िंदगी में ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमें बुरी लगती हैं कि ऐसा क्यों हुआ, नहीं होना चाहिए था। उसकी वजह ये होती है कि हमें हकीकत का इल्म नहीं होता कि ये ऐसा क्यों हुआ है। बाज़ औक़ात वक्त गुजरने के साथ बात समझ आ जाती है, बाज़ औक़ात नहीं समझ आती। लेकिन हर वो चीज़ कि जो आपके कंट्रोल से बाहर है, जिसके ऊपर आपका कोई कुदरत आपको हासिल नहीं है और वो हो जाता है, तो उसे अल्लाह तबारक व तआला की हिकमत और फ़ैसला समझ के कबूल कर लेना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों से मोहब्बत करता है और इसी वजह से अल्लाह तबारक व तआला का जितने भी अल्लाह तबारक व तआला के फ़ैसले हैं वो हिकमतों से भरपूर हैं। जहाँ पे देखें दो चीज़ें होती हैं, बास जगह ऐसी हैं ज़िंदगी के अंदर कि जहाँ पे हमें मेहनत करना है चीज़ों को बेहतर करने के लिए, वहाँ हम हाथ पे हाथ रख के नहीं कह सकते कि अल्लाह तबारक व तआला का जो भी प्लान है बहरहाल वही लाइफ में हो जाएगा, मेहनत करने की क्या ज़रूरत है, वो भी गलत है। लेकिन जहाँ पर ये बात उन चीज़ों के बारे में हो रही है जहाँ पे आपका कोई इख्तियार नहीं है और आपकी ज़िंदगी में हो जाता है, उसे ये समझ लेना चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला का फ़ैसला है। यकीनन अल्लाह तबारक व तआला की इसके अंदर कोई हिकमत होगी, मुझे समझ नहीं आ रहा, लेकिन ये वक्त ही बताएगा कि इसके अंदर क्या हिकमत होगी। यानी अगर वो मल्लाह 5 मिनट पहले तो बड़े नाराज़ हो रहे होंगे इस बात के ऊपर कि ये नुकसान हमारी कश्ती का हो गया तो बहुत बुरा हुआ बड़ा, लेकिन जब उन्होंने ये देखा होगा वहाँ जाके कि अगर ये नुकसान ना हुआ होता तो ये कश्ती हमारे हाथ से जाती, तो यकीनन उन्होंने अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा किया होगा कि अल्लाह ये मसला यकीनन हमें एक बड़ी मुसीबत से बचाने के लिए। तो ये बात, हर शख्स की ज़िंदगी में इस तरह की चीज़ें होती हैं और हर शख्स को इससे ये हिकमत की बात समझना चाहिए और अपने ज़िंदगी के लिए इसको मशलेरा बनाना चाहिए। दूसरा मसला, व अम्मल ग़ुलाम, बच्चे को क्यों कत्ल किया था? तो फरमाया, व अम्मल ग़ुलाम फ़काना अबावाहु मुमिनैन फ़ख़शीना अन युरहिक़हुमा तुग़याना व कुफ़्रा, कि उस बच्चे के जो वालिदैन थे बहुत ही ज़्यादा नेक थे और उस बच्चे ने आगे चल के काफिर होना था, अपने माँ बाप का नाफरमान होना था, और अगर वो ज़िंदा छोड़ा जाता तो अपने माँ बाप के लिए एक दर्द सर बन जाता, एक मुसीबत बन जाता। और ये भी बात मुमकिन थी कि वो अपने कुफुर की वजह से, क्योंकि माँ बाप को अपनी औलाद से मोहब्बत होती है, कहीं ऐसा ना होता कि वो माँ बाप अपने उस बेटे की मोहब्बत में ईमान छोड़ देते और कुफुर की तरफ चले जाते। ये सारी बातें होना थी, इस वजह से उस बच्चे को अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से मैंने कत्ल कर दिया। अब यहाँ पे साफ उन्होंने फरमाया कि ये सारी बात जो उन्होंने की है वो अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से, क्योंकि फरमा रहे हैं फ़अरदना युबदिलहुमा रब्बुहुमा खैरम मिन्हु ज़कात, आपके रब ने ये इरादा किया। तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के जो मामलात हैं वो यकीनन अल्लाह तबारक व तआला से कम्युनिकेशन में हैं बज़रिए वही, और अल्लाह तबारक व तआला ही के हुक्म से ये सारे मामलात कर रहे थे। तो अल्लाह ने इरादा ये किया कि इस बच्चे को ले लिया जाए। प्लानिंग क्या है कि उन लोगों को बुढ़ापे में उसकी मुसीबत से बचाया जाए, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला बदला क्या दे रहा है, अय्युबदिलहुमा, कि बदले में दे रब्बुहुमा उनका रब खैरम मिन्हु व ज़कातन व अक़रब रहमा, कि जो रिश्तेदारी का ख्याल करने वाला बच्चा हो और गुनाहों से बचने वाला हो,
पाक और साफ़ हो। तो ये अल्लाह तबारक व तआला की उसके अंदर। अब हमारे यहाँ भी, हमारी ज़िंदगी में भी इस तरह के वाक़यात होते हैं, हादसात हो जाते हैं। माँ बाप के लिए एक बच्चे का दुनिया से चले जाना यकीनन बहुत बड़ा सदमा होगा, जिसको बर्दाश्त करना, ये तो माँ बाप ही जानते हैं कि कितना बड़ा सदमा है। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने उसमें भी हिकमतें रखी हैं, उस बच्चे के उठा लेने में भी हिकमत थी। तो जाहिर है कि किसी की मौत का और किसी की ज़िंदगी का इख्तियार हमारे हाथ में नहीं है। अगर कोई शख्स दुनिया से चला जाता है, अनएक्सपेक्टेड उसकी डेथ हो जाती है या कम उम्री में किसी की डेथ हो जाती है, तो अल्लाह तबारक व तआला की इसके अंदर भी कोई हिकमत होगी। हमें अल्लाह तबारक व तआला ही की रज़ा पे राज़ी रहना चाहिए और ये समझना चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला ही जानता है कि उसके फ़ैसलों के अंदर क्या हिकमत है। एतराज़ नहीं करना चाहिए। जहाँ आपने अल्लाह तबारक व तआला की मशीयत पे, अल्लाह तबारक व तआला के इन फ़ैसलों पर एतराज़ किया, तो इसका मतलब ये कि आपको अल्लाह तबारक व तआला की हिकमतों यकीन नहीं है, या आपको अल्लाह तबारक व तआला की इस बात पे यकीन नहीं है कि वो अपने बंदों से मोहब्बत रखता है और वो अपने बंदों के लिए वही प्लान करता है कि जो उनके लिए बेहतर होता है। इस तरह नहीं होता है कि एक बच्चा होता है, मिसाल के तौर पे वो बालकनी के ऊपर खड़ा हो जाता है, आप उसे फौरन वहाँ से उतार लेते हैं और वो बच्चे को कमरे में लाते हैं, वो सॉकेट्स के अंदर अपनी उंगलियाँ, अपना हाथ लगाने लगता है, हम उसे फौरन वहाँ से खींच लेते हैं। किचन में जाता है तो वहाँ से वो छुरी उठा लेता है और हम फौरन उससे वो लेकर रख लेते हैं। तो वो बच्चा तो कहेगा कि ये हो क्या रहा है मेरी लाइफ में, मतलब मुझे कुछ करने की इजाज़त ही नहीं है, जो मुझे अच्छा लगता है वो मुझसे छीन लिया जाता है। वो नहीं समझ रहा, लेकिन आप समझते हैं कि इसके अंदर क्या हिकमत है और वो चीज़ कितनी उसके लिए नुकसानदेह हो सकती है आगे चल के। तो इसलिए अल्लाह तबारक व तआला हमारी ज़िंदगी के अंदर जो मामलात करता है, एक मुसलमान का तरीक़ा और अकीदा ये होना चाहिए कि यही अल्लाह तबारक व तआला की प्लानिंग मेरे लिए बेस्ट है और यकीनन इसके अंदर बहुत सी हिकमतें पोशीदा होंगी। और उसके बाद आखिरी मामला, दीवार को सही करने का जो मामला था, उसके अंदर उन्होंने हिकमत ये बयान की कि वह अमल जिदार फ़कान अल ग़ुलामैन यतीमैन, वो दो यतीम बच्चों का था, उनके नाम असरम और सरीम बयान किए गए हैं तफ़सीर की किताबों में। वकान तहतहु कंसुल लहुमा, और उस दीवार के नीचे एक ख़जाना था जो कि उनके बाप ने रख दिया था। उनके बाप का इंतकाल हो चुका है, बच्चे यतीम हैं और ख़जाना दीवार के नीचे रखा गया था, और जो वसी था यानी वो शख्स की जिसको उस ख़जाने का इल्म था, वो उस वक्त उस शहर के अंदर मौजूद नहीं था, किसी सफ़र पे था और दीवार गिरने वाली थी, और अगर ये दीवार गिर जाती और वो ख़जाना एक्सपोज हो जाता तो जाहिर है कि उस बस्ती के लोग जो इतने नाहंजार हैं कि जो खाने और पीने को भी ऑफ़र नहीं कर रहे हैं इतने नेक लोगों को, तो वो ख़जाना कहाँ छोड़ते। तो इस वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने ख़जाने को छुपाने का हुक्म दिया हज़रत खिज़र को, और उन्होंने उस दीवार को सीधा कर दिया। और ये क्यों किया गया, उसका रीज़न बताया जा रहा है, वकाना अबू हुमा सालेहा, उनका बाप बड़ा नेक शख्स था। अब बाज़ हज़रात तो ये कहते हैं कि उनका सगा बाप था, बाज़ हज़रात ने कहा कि नहीं, ये दसवां बाप था उनका, अल अबुल आशिर, और हज़रत जाफ़र सादिक फरमाते हैं कि नहीं, अल अबुस साबिर, ये सातवीं नस्ल में उनका बाप था। बहरहाल जो भी था, इसमें समझने की बात यह है कि जो माँ बाप की नेकी होती है वो औलाद के काम आती है, और माँ बाप के अंदर अगर सलाह हो, नेकी हो, तो उसका नफ़ा सिर्फ उनकी ज़ात को दुनिया और आखरत में नहीं होता, बल्कि उनकी आगे आने वाली नस्लें भी उस रहमत को और उस मनफियत से लुत्फ़अंदोज़ होती हैं जो उनकी नेकियों की वजह से अल्लाह तबारक व तआला अता फ़रमाता है। और फ़रादा रब का अयबलगा शद्दा हुमा, तो अल्लाह तबारक व तआला ने इरादा ये किया कि अयबलगा शद्दा हुमा, बच्चे बड़े हो जाएँ, वह सखरजा कंसा हुमा, और अपना ख़जाना हासिल करें और वो उसको अपने लिए इस्तेमाल करें। रहमतम मिर रब्बिक, ये जितने भी वाक़यात हुए सब के साथ इसका ताल्लुक़ है रहमतम मिर रब्बिक, कि ये अल्लाह तबारक व तआला की रहमत है, इन सब कामों में अल्लाह तबारक व तआला की रहमत है। यानी बज़ाहिर आपकी चीज़, आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसी चीज़ हो रही है जो आपको लगता है मेरा माली नुकसान हो गया, किसी किस्म का ख़ानदान में जानी नुकसान हो गया, या किसी किस्म की भी कोई तकलीफ़ आई, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला कह रहा है रहमत है। किस लिए? देखें, उसूल ये है जो उलमा बयान करते हैं कि आपकी ज़िंदगी में आने वाले मुश्किलात और मसाइब अगर आपको अल्लाह तबारक व तआला से करीब कर रहे हैं, तो यकीनन ये अल्लाह तबारक व तआला की रहमत है। हर तकलीफ़ के जो आपको अल्लाह तबारक व तआला से और करीब कर दे, अल्लाह तबारक व तआला की याद की तरफ आप मुतवज्जे हो जाएं, उसकी इबादत और दुआओं की तरफ मुतवज्जे हो जाएं, तो वो अल्लाह से कुर्बत का ज़रिया बने, तो उसकी जो कॉस्ट भी पे करना पड़े वो कम है।
और अगर कोई शख्स किसी मुसीबत के ऊपर और अल्लाह तबारक व तआला का नाफरमान हो जाए और अल्लाह तबारक व तआला के ऊपर इतराज़ात करना शुरू कर दे तो इसका मतलब ये होगा कि उसके लिए वो चीज़ एक अजाब की सूरत है, अल्लाह तबारक व तआला से दूरी की सूरत है, ना कि अल्लाह से कुर्बत का ज़रिया। वमा फ़ालतू अन अमरी, और हज़रत खिज़र ने इजहार कर दिया इस बात का, वमा फ़ालतू अन अमरी, ये कोई मैंने अपनी मर्ज़ी से नहीं किया बल्कि उस इल्म के तहत किया जो अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे अता फ़रमाया था। ज़ालिका तावील मालम तस्ते अलैहि सब्रा, और ये है तावील और ये है रीज़न्स और विजडम उन बातों की कि जिन पे आप सब्र नहीं कर पा रहे थे। तस्तेअ ये भी इस्तेताअत से ही है, जैसे कि ऊपर की आयत में तस्ततेअ कहा गया, यहाँ पे ता को हज़फ कर दिया गया है तख़फीफ के लिए, क्योंकि ये जुदाई का वक्त है, बात को मुख्तसर करना है और बात को मुख्तसर करने के लिए बाज़ाक़ात बाज़ हरूफ़ को हज़फ कर दिया जाता है, तो असल में तस्ततेअ था लेकिन यहाँ पे तस्तेअ अलैहि सब्रा कहा गया। अल्लाह तबारक व तआला हमें इन वाक़यात से जो यहाँ बयान किए गए उनमें जो हिकमतें हैं उनसे कुछ सीखने की तौफीक अता फ़रमाए और अपनी ज़िंदगी पर उनको लागू करने की तौफीक अता फ़रमाए, और अल्लाह तबारक व तआला हमारे लिए अच्छे फ़ैसले फ़रमाए और जो भी उसका फ़ैसला है हमें उसके ऊपर राज़ी रहने की तौफीक अता फ़रमाए। व आखिर दुआना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।